हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। हम लोग आए थे एक डाकिन के एसी सर्विस करने, उसमें गैस भी टॉपअप करना। एसी का ग्रिल धुल के रेहान भाई आउटडोर पे पानी मार रहा है अपना एकदम अच्छे से। इंडोर पर मैं अर्बन कंपनी का जैकेट पहना दिया हूँ। जैकेट पहनाने के बाद अब मैं इंडोर पे पानी मार रहा हूँ एकदम अच्छे से। मेरे पास फॉर्म नहीं था इसलिए मैंने सादा सर्विस कर रहा हूँ। तो सर्विस करने के बाद मैंने इसमें गैस टॉपअप करना शुरू कर दिया हूँ। 32 नंबर गैस है, इसका रनिंग प्रेशर 135 से 150 psi के बीच में रहता है। अब मैं एसी का ग्रिल पहना दिया हूँ। पहले से बहुत अच्छा कूलिंग कर रहा है इसमें। कस्टमर से कितना पैसा लिया कमेंट में ज़रूर बताएं।